अगर आपका लैन कार्ड काम नहीं कर रहा है, नो प्रॉब्लम, आ गया है USB LAN card, easily available online or offline. USB से कनेक्ट कर सकते हैं। इसकी स्पीड 100 Mbps है। इसको इंस्टॉल करना बहुत इजी है। ये Cat 5 और Cat 6 दोनों को सपोर्ट करता है। Only 250 rupees. Please like, share and subscribe to our channel.